साम 89 कौमी मुसीबत के मौका के लिए गीत। मैं हमेशा खुदावन की शफ़क़त के गीत गाऊंगा। मैं पुश्त दर पुश्त अपने मुंह से तेरी वफ़ादारी का ऐलान करूंगा, क्योंकि मैंने कहा शफ़क़त अबद तक बनी रहेगी। तू अपनी वफ़ादारी को आसमान में कायम रखेगा। मैंने अपने बरगज़ीदा के साथ अहद बांधा है। मैंने अपने बंदा दाऊद से कसम खाई है। मैं तेरी नस्ल को हमेशा के लिए कायम करूंगा और तेरे तख्त को पुश्त दर पुश्त बनाए रखूंगा। ए खुदावंद, आसमान तेरे अजाइब की तारीफ करेगा। मुकद्दसों के मजमा में तेरी वफादारी की तारीफ होगी, क्योंकि अफलाक पर खुदावंद का नज़ीर कौन है? फरिश्तगान में कौन खुदावंद की मानिद है? ऐसा मबूद जो मुकद्दसों की महफिल में नहायत ताज़ीम के लायक है और अपने सब इर्द गिर्द वालों से ज़्यादा मुहीब है। ए खुदावंद, लश्करों के खुदा, ए याद तुझसा ज़बरदस्त कौन है? तेरी वफादारी तेरे चौगिर्द है। समुंदर के जोशो खरोश पर तू हुक्मरानी करता है। तू उसकी उठी लहरों को थमा देता है। तूने रहब को मकतूल के माने टुकड़े टुकड़े किया। तूने अपने कवी बाजू से अपने दुश्मनों को परागंदा कर दिया। आसमान तेरा ही है, ज़मीन भी तेरी है। जहान और उसकी मामूरी को तू ही ने कायम किया है। शुमाल और जनूब का पैदा करने वाला तू ही है। तबूर और हरमून तेरे नाम की खुशी मनाते हैं। तेरा बाजू कुदरत वाला है, तेरा हाथ कवी और तेरा दहना हाथ बुलंद है। सदाकत और अदल तेरे तख्त की बुनियादें हैं। शफ़क़त और वफादारी तेरे आगे आगे चलती है। मुबारक है वो कौम जो खुशी की ललकार को पहचानती है। वो है खुदावंद जो तेरे चेहरा के नूर में चलते हैं। वो दिन भर तेरे नाम से खुशी मनाते हैं और तेरी सदाकत से सरफराज होते हैं, क्योंकि उनकी कुव्वत की शान तू ही है और तेरे करम से हमारा सींग बुलंद होगा, क्योंकि हमारी सिपर खुदावंद की तरफ से है और हमारा बादशाह इसराइल के कद्दूस की तरफ से। दाऊद के साथ खुदा का वादा। उस वक्त तूने रोया में अपने मुकद्दसों से कलाम किया और फरमाया कि मैंने एक ज़बरदस्त को मददगार बनाया है और कौम में से एक को चुनकर सरफराज किया है। मेरा बंदा दाऊद मुझे मिल गया। अपने मुकद्दस तेल से मैंने उसे मसा किया है। मेरा हाथ उसके साथ रहेगा, मेरा बाजू उसे तौक़ियत देगा। दुश्मन उस पर जबर ना करने पाएगा और शरारत का फर्जंद उसे ना सताएगा। मैं उसके मुखालिफों को उसके सामने मगलूब करूंगा और उससे अदावत रखने वालों को मारूंगा। पर मेरी वफादारी और शफ़क़त उसके साथ रहेगी और मेरे नाम से उसका सींग बुलंद होगा। मैं उसका हाथ समुंदर पर बढ़ाऊंगा और उसके दाहिने हाथ को दरियाओं पर। वो मुझे पुकार कर कहेगा, तू मेरा बाप, मेरा खुदा, मेरी नजात की चट्टान है। और मैं उसको अपना पेलोठा बनवाऊंगा और दुनिया का शहनशाह। मैं अपनी शफ़क़त को उसके लिए अबद तक कायम रखूंगा और मेरा अहद उसके साथ ला तब्दील रहेगा। मैं उसकी नस्ल को हमेशा तक कायम रखूंगा और उसके तख्त को जब तक आसमान है। अगर उसके फर्जंद मेरी शरीयत को तर्क कर दें और मेरे एक काम पर ना चलें, अगर वो मेरे आयन को तोड़े और मेरे फरमान को न माने, तो मैं उनको छड़ी से खता की और कोड़ों से बदकारी की सज़ा दूंगा। लेकिन मैं अपनी शफ़क़त उस पर से हटा ना लूँगा और अपनी वफादारी को बातिल होने ना दूंगा। मैं अपने अहद को ना तोड़ूंगा और अपने मुंह की बात को ना बदलूंगा। मैं एक बार अपने कदूसी की कसम खा चुका। मैं दाऊद से झूठ ना बोलूंगा। उसकी नस्ल हमेशा कायम रहेगी और उसका तख्त आफताब की मानित मेरे हजूर कायम रहेगा। वो हमेशा चांद की तरह और आसमान के सच्चे गवाह की मानित कायम रहेगा। लेकिन तूने तो तर्क कर दिया और छोड़ दिया। तू अपने ममसू से नाराज हुआ है। तूने अपने खादम के अहद को रद्द कर दिया। तूने उसके ताज को खाक में मिला दिया। तूने उसके सब बाड़ों को तोड़ डाला। तूने उसके कल्लों को खंडर बना दिया। सब आने जाने वाले उसे लूटते हैं। वो अपने पड़ोसियों की मलामत का निशाना बन गया। तूने उसके मुखालिफों के दाहिने हाथ को बुलंद किया। तूने उसके सब दुश्मनों को खुश किया, बल्कि तू उसकी तलवार की धाड़ को मोड़ देता है और लड़ाई में उसके पाँवों को जमने नहीं दिया। तूने उसकी रौनक उड़ा दी और उसका तख्त खाक में मिला दिया। तूने उसकी जवानी के दिन घटा दिए। तूने उसे शर्म आलूदा कर दिया।
اے خداوند کب تک؟ کیا تو ہمیشہ تک پوشیدہ رہے گا؟ تیرے قہر کی آگ کب تک بھڑکتی رہے گی؟ یاد رکھ میرا قیام ہی کیا ہے۔ تو نے کیسی بطالت کے لیے کل بنی آدم کو پیدا کیا۔ وہ کون سا آدمی ہے جو جیتا ہی رہے گا اور موت کو نہ دیکھے گا اور اپنی جان کو پتال کے ہاتھ سے بچا لے گا؟ یا رب، تیری وہ پہلی شفقت کیا ہوئی جس کی بابت تو نے داؤد سے اپنی وفاداری کی قسم کھائی تھی؟ یا رب، اپنے بندوں کی رسوائی کو یاد کر۔ میں تو سب زبردست قوموں کی تانہ زنی اپنے سینہ میں لیے پھرتا ہوں۔ اے خداوند، تیرے دشمنوں نے کیسے تانے مارے، تیرے ممسوح کے قدم قدم پر کیسی تانہ زنی کی۔ خداوند عبدالآباد مبارک ہو، آمین ثم آمین۔